दादी गर्मी से बहुत परेशान रहती है और घर की सारी आइसक्रीम खा जाती है। फिर भी दादी की गर्मी शांत नहीं होती तो दादी भैंस पर चिल्लाती है। भैंस दौड़ते हुए शहर आती है। तभी भैंस को जाते हुए रास्ते में तरबूज से भरा ट्रक दिखाई देता है। भैंस ट्रक में बैठ जाती है और दादी के पास ले आती है। दादी तरबूजों को गपागप खा जाती है, लेकिन फिर भी दादी की गर्मी खत्म नहीं होती है। अब भैंस परेशान हो जाती है और दादी को एक फ्रिज के अंदर बैठा देती है। अब दादी फ्रिज के अंदर बर्फ में जम जाती है और मर जाती है और रोने लगती है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।